अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर फाइन। आई एम योर इंग्लिश ए टीचर, क्लास 5। बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर आई एम टेलिंग अबाउट द कोरोना वायरस। कोरोना वायरस इज़ एन इन्फेक्शन, इट इज़ अ कॉज्ड बाय सोशलाइजिंग, इट्स स्प्रेड रेशो इज़ वेरी फास्ट एंड द स्टूडेंट्स आर द पिलर ऑफ आवर कंट्री, सो दैट्स वाई स्कूल आर अगेन क्लोज ऑफ योर सेफ्टी पर्पस। यू शुड फॉलो सोशल डिस्टेंसिंग एंड वॉश योर हैंड्स विद वार्म वाटर रेगुलर एंड अवॉइड कॉन्टैक्ट विद एन इन्फेक्टेड पर्सन। So, wash your hand regularly, keep distancing. Now, we are starting the chapter. Month of November, the winged monkeys. Students, last time मैंने आपको explain किया था chapter and आपको words to know दिए थे write करने के लिए। Month of November में यह आपका second chapter है month of November का, द विंग्ड मंकीज। अगेन मैं आपको इसकी समरी बता दूं। द ट्रेवलर्स फाइंड आउट दैट देयर इज नो रोड बिटवीन द विच एंड एमरलेट सिटी, देयर इज नॉट इवन अ पैथवे दैट दे वुड यूज विच वुड एनेबल देम टू रीच देयर डेस्टिनेशन ईजिली। The travelers find out that it is a tough going for them is having to go back to where they came from. They had been flown into the castle by the flying monkeys. And now we are supposed to find the way out of the place. Dorothy and her companions wander in the woods for some days before they find a road which leads them out of place. Dorothy calls the mice for help by use of the magic whistles, which the queen of the field mice had given her. The queen also tells Dorothy that she can the flying monkeys using the golden cap. Dorothy looks at the golden cap and find the words of the necessary charm written on it. After following the necessary directions, one pronouncing the words of the charm, winged monkeys arrive in large numbers. The kind of the winged monkeys agrees to fly the travelers to Emerald City. While the king is flying Dorothy along, he tells her about the history of the winged monkeys. Two generations before the grandfather of the king played a trick on the intended husband of a prince who lived nearby. The princess gave out a punishment
in which she stated that whoever managed to own the golden cap would become the master of the monkeys, the witch of the west. Therefore, stole the cap and kept it herself until the time when Dorothy killed her and took it. The cap grants 3 wishes by asking to be flown in Emerald City. She used one of the wishes. Once they arrived, the monkeys set their passengers down at the front of the gates of the city and fly away to where they came from. So students, I gave the, this is the summary of this chapter. I gave the words to know. Hopefully you have completed the words to know and make an index to words to know. Now this is your next work, month of November, chapter The Winged Monkeys, exercise A, question answer. Write down the heading, question answer and exercise A. Question write in black pen and answer write in blue pen. Writing should be neat and clean. Give the one finger gap in each word. Question number 1. Why did Dorothy and her friends want to go to Emerald City? Dorothy and her friends were traveling to the Emerald City to find the brain of a scarecrow and the heart of Tin Woodman. Question number 2. Can you explain why the winged monkeys agreed to help Dorothy and others immediately in your own words? Answer. The winged monkeys agreed to help Dorothy and other immediately because they had a vow to fulfill 3 wishes if the wearer of the golden cap. Third one is, compare Corella's response to the joke that winged monkeys played on him with Gilead's response. How are and why were their response different? Corella's response was very different from Gilead's response because he was a man wise beyond his age and Gilead was very ferocious as he loved Corella extremely. Now move to reference to contest. Students, first I am telling about the reference to contest. What is reference to contest? Contest जो होता है, जो आपको situation दी गई होती है, वो lines, जो lines आपको दी गई होती हैं, whether वो poetry की हों, या story की हों, या drama की हों,
वो लाइंस आपको दी गई हैं, आपने इस कॉन्टेस्ट के लाइन के करेक्टर अपना रेफरेंस देना है। ये कहने से आया तो आपने ये कहाँ से आया है, इसका मतलब क्या है, तो इस कॉन्टेस्ट को आप अपने आपने क्लियर करना होता है कि ये चीज़ यहाँ से आई है और इसका मतलब ये है। रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट के आंसर को हम 3 पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। 3 पार्ट्स कौन कौन से हैं? नंबर 1 है रेफरेंस, रेफरेंस होता है नंबर 1 पार्ट इसका। नंबर 2 पार्ट इसका जो है कॉन्टेस्ट, कॉन्टेस्ट इसका 2 पार्ट है। थर्ड पार्ट जो है इसका एक्सप्लेनेशन होता है। नंबर 1 रेफरेंस होता है, नंबर 2 कॉन्टेस्ट होता है, नंबर 3 एक्सप्लेनेशन होता है। ये 3 पार्ट्स हैं। इसका मतलब आपने एक हवाला देना है जो लाइंस दी गई हैं कि ये स्टोरी की हैं, स्टोरी से ली गई हैं और ये लाइंस हैं कॉन्टेस्ट में। उसके बाद हम अपना कॉन्टेस्ट में शॉर्ट समरी देते हैं या लिखते हैं। उसके बाद एक्सप्लेनेशन है थर्ड जो पार्ट है, उसमें उस पूरी लाइन को डिस्कस करना होता है, पूरी स्टोरी को डिस्कस नहीं करना होता। इसमें लाइन दी गई होती है, आपने सिर्फ उसकी एक्सप्लेनेशन देनी होती है कि आया इस लाइन में ये डिफ़ाइन किया गया है या इस लाइन का ये मतलब है। जो आपको एक्सप्लेनेशन मांगते हैं वो पूरी स्टोरी की नहीं लेते, वो सिर्फ लाइन, वो उसी लाइन की जो आपसे लाइन में पूछा गया है, आपने सिर्फ उसी लाइन की एक्सप्लेनेशन देनी होती है। नाउ हम रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट स्टार्ट करते हैं। रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट, रीड दीज लाइन्स फ्रॉम द स्टोरी एंड देन द आंसर द क्वेश्चंस। आपने रीड करनी है लाइन्स स्टोरी की और आंसर देना है इन क्वेश्चंस के। She lived in a handsome place built from great blocks of rubble. इसका ए पार्ट है who is being described। ये तो आपको सेंटेंस दिया हुआ है, आपने इस who is being described, ये किसने डिस्क्राइब किए। Gilead's a beautiful princess who is also a powerful sorceress. गाइलार्ड्स एक ब्यूटीफुल प्रिंसेस है जो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, पावरफुल प्रिंसेस है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। बी है व्हाट डू पीपल थिंक ऑफ दिस पर्सन, व्हाट डू पीपल थिंक ऑफ दिस पर्सन, क्या सोचते हैं लोग इस पर्सन के बारे में। एवरी वन लव्स हर because she used all the magic to help people and never hurts anyone who was good. हर कोई प्यार करता है because she used all her magic to help people and never hurts anyone who was good. ये अपने मैजिक से लोगों की मदद करती है और कभी किसी को हर्ट नहीं करती, हु वॉज गुड, जो अच्छे होते हैं। नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2, द ओल्ड फेलो लव्ड अ जॉक बेटर देन अ गुड डिनर। हु सेज दीज वर्ड्स एंड टू होम, किसने कहे ये वर्ड्स। द किंग ऑफ अ विंग्ड मंकीज says these to Dorothy. ये किंग मंकीज ने कहे हैं, विंग मंकीज कहते हैं परों वाले जिनके पंख लगे हुए होते हैं मंकीज के। द किंग ऑफ विंग मंकीज says this to Dorothy. विंग मंकीज ने कहे हैं Dorothy को। बी है who is the speaker describing,
हु इज़ द स्पीकर डिस्क्राइबिंग आंसर द स्पीकर इज़ डिस्क्राइबिंग हिज ग्रैंडफादर जो स्पीकर है वो डिस्क्राइब कर रहा है उनके ग्रैंडफादर को लास्ट पार्ट है राइट द सेंटेंस इन योर ओन वर्ड्स वाइल कीपिंग द सेम मीनिंग द पर्सन लव्ड टू प्ले अ ट्रिक एंड लाफ मोर देन ही लव्ड अ गुड मील प्ले अ ट्रिक मीन्स चाल चलना मतलब खेलना द पर्सन हु लव उस शख्स का चाल चलना और उससे ज़्यादा हंसना पसंद उसे ज़्यादा हंसना पसंद है जितना उसे अच्छा खाना पसंद तो स्टूडेंट्स ये रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट है रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट में आपने जो मैंने ब्लैक पेन से क्वेश्चन राइट किया हुआ है और जो इसका ए पार्ट है ये आपने ब्लैक पेन से राइट करना है और जो इसके आंसर हैं वो सिर्फ आपने ब्लू पेन से राइट करने हैं रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन नंबर वन और इसका ए पार्ट वो आपने ब्लैक पेन से राइट करना है और जो आंसर्स दिए गए हैं वो आपने ब्लू पेन से राइट करने हैं नाउ हम नेक्स्ट एक्सरसाइज पे जाते हैं एक्सरसाइज सी से द चार्म दैट डोरोथी डिसाइड्स आपने एक्सरसाइज सी में ये क्वेश्चन राइट करना है ब्लैक पेन से जो मैंने ब्लैक से लिखा हुआ है आपने ब्लैक से ही राइट करना है ये डोरोथी ने जो डिसाइड किए थे जो बोले थे वर्ड्स या अपने वर्ड्स जो हैं वो अपने ब्लू पेन से राइट करने हैं इप पी पिप पी खल खी हिल लो होल लो हेल लो जिज जे जुज जे जिक या आपने जो वर्ड्स डिसाइड किए हैं डोरोथी ने जो थ्री लाइन्स हैं वर्ड्स की ये आपने ब्लू पेन से राइट करनी है नेक्स्ट एक्सरसाइज है आपकी यूज़ देम सेंटेंस ऑफ योर ओन नंबर वन ए आपने वर्ड सेंटेंस की लाइन ड्रॉ करनी है नंबर वन है सैड नैना सैड शी वुड ब्रिंग द बास्केट बी ग्रम्बल्ड वकार ग्रम्बल्ड अबाउट द अमाउंट ऑफ होमवर्क गिवन Whimpered. The puppy whimpered after being hit by a stone. Answered. The cat went out of the window while Ali answered the door. Asked. Sarah was asked to draw an elephant. Declared. The two states declared war against each other. ये सिक्स सेंटेंस ए ये आपने अपनी कॉपी में राइट करने हैं सेंटेंस नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट इसी एक्सरसाइज का सेकेंड पार्ट है दीज वर्ड डिस्क्राइब हाउ समवन सेज और डज समथिंग यूज ईच वन इन अ शॉर्ट सेंटेंस एग्जाम्पल He whistles cheerful. Number one, anxiously. आपने इसको भी वर्ड सेंटेंस की तरह लाइन ड्रॉ करनी है और आपने वर्ड जो हैं वो आपने ब्लैक पेन से लिखने हैं फर्स्ट लेटर स्मॉल होगा इसका वर्ड्स का आपने फर्स्ट लेटर स्मॉल बनाना है और जो सेंटेंस बनाया आपने इसका कैपिटल ही करना है anxiously. She waited anxiously. Brightly, the stars shiny brightly. Carefully, he opened the package carefully, soundly. The baby slept soundly, badly. She made the bed badly, easily. He found the pen easily, calmly. He answered calmly, swiftly. She moved swiftly, happily. She sang
हैप्पीली। सो स्टूडेंट्स, ये आपका मंथ ऑफ नवंबर का काम था। आपको मंथ ऑफ नवंबर का एक चैप्टर आपने राइट कर लिया था। सेकंड जो लेफ्ट ओवर वर्क था मंथ ऑफ नवंबर की, आपने हेडिंग डालनी है और मंथ ऑफ नवंबर का आपने ये सेकंड चैप्टर करना है। ये आप जो काम आपको वीडियोस में आ रहा है, ये मंथ ऑफ नवंबर का लेफ्ट ओवर वर्क है। लेफ्ट ओवर आपने इसे अपनी कॉपी में कंप्लीट करना है। मंथ ऑफ नवंबर की फर्स्ट टाइटल पेज बनाना है, देन आपने चैप्टर हेडिंग डालनी है और आपने इस चैप्टर के द विंग मंकीज़ के वर्ड्स टू नो करने, क्वेश्चन आंसर करने हैं, रेफरेंस टू कॉन्टेस्ट करना है एंड एक्सरसाइजेस करनी है। राइटिंग बिल्कुल नीट एंड क्लीन होगी। एक पेज पे दो क्वेश्चन कीजिएगा, दो से ज़्यादा नहीं कीजिएगा। इफ़ यू हैव रिगार्डिंग द होमवर्क, आस्क मी ऑन व्हाट्सअप। काइंडली लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।